सर्दियाँ आते ही खांसी सर्दी जुकाम शुरू हो जाता है। जी हाँ, तो आज की रेमेडी बिल्कुल उन्हीं के लिए है, बिल्कुल रामबाण है और खांसी के लिए तो बहुत ही इफ़ेक्टिव है। ट्राई ज़रूर करिएगा। तो 1 गिलास पानी लेना है, आधा चम्मच हल्दी, 4 से 5 अमरूद के पत्ते, आधा इंच का टुकड़ा दालचीनी, आधा इंच अदरक कूट के डालना है, 1 लौंग और 8 से 10 काली मिर्च, उसको भी कूट लेना है और पकने देना है। जब पानी आधा हो जाए तो छान लेना है और चाय की तरह धीरे धीरे पीना है। बहुत इफ़ेक्टिव है, ट्राई ज़रूर करिए। आप भी ट्राई करें।